Hey guys, good morning. Welcome to Game Fanatics. तो guys आज हम खेलने जा रहे हैं सबवे सफर। ये एक ऐसा गेम है जिसे 10 साल हो चुके हैं और फिर 10 साल बाद भी अपडेट्स आते हैं। I'm pretty sure that कि आप लोगों ने भी इस गेम को अपने बचपन में बहुत बार खेला होगा और बहुत बार खेला होगा इस गेम को, एंजॉय किया होगा अपने चाइल्डहुड में। और आज भी बहुत सारे बच्चे इस गेम को खेलते हैं और ये बहुत ऐसा गेम है जो कि जिसे लोगों ने ऐप स्टोर और प्ले स्टोर को मिला के बिलियंस ऑफ डाउनलोड्स करे और आज हम इसी गेम को खेलेंगे। सबको इसकी स्टोरी पता होगी, हाउ टू प्ले दिस गेम। तो आई थिंक बताने की कोई ज़रूरत भी नहीं है, शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर आप मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हो, मेक श्योर टू सब्सक्राइब द चैनल, लाइक दिस वीडियो। लेट्स स्टार्ट दिस गेम। ओ शिट, ऐड आ गई, गेम शुरू हुआ नहीं, ऐड आ गई। Goa. 999 only. This video Here's biggest travel sale. So let's start this game. I don't know how much score I will make. That's was tribal. Now let's start. Now the real game begins. ये मुझे सिर्फ चार्ट में सबसे सही लगता है, मन करता बस पे उड़ जाए। मैं बिना किसी राइट के करने वाला हूँ, इसमें हम एक बार करूँगा। और जो वीडियो थी हमारी X3M मोटर गेम की, उसके मैं 10 लेवल कंप्लीट कर दिए थे, तो ट्राई करूँगा कि उसे भी कंटिन्यू रखूँगा। पता नहीं उसे वीडियो में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है गाइस। मैंने अभी अपना अकाउंट नहीं बनाया है इंस्टाग्राम बनाया इंस्टाग्राम का, बट बिजनेस रिस्पॉन्स अभी तो नहीं आने वाली जब तक लोग रिक्वेस्टेड प्लीज़ 1000 सब्सक्राइबर प्लीज़ क्रॉस क्लास मॉनिटाइजेशन स्टार्ट हो जाएगी। अब स्टूडेंट ऑफ क्लास 10 मेरे लिए बहुत ज़रूरी है पैसा, मतलब थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी स्टडीज में आगे चल के। वैसे अगर चैनल ग्रो हो गया, वैसे आप थैंक्स टू वेट है, आई विल वेट आप लोगों की वजह से। वैसे यूट्यूब को सब्सक्राइब में थोड़ा बहुत ग्लिच भी होता है, 3 बार ट्राई कर चुका हूँ, 3 बार मैंने कीज़ लिया। मैं चाहता हूँ मैं कीज़ नहीं रहनी चाहिए पर लास्ट साल से। तो इसमें इस गेम यार सबको पता है कैसे खेलना है। जब ये पोकी पे आया था, I was really sad. I was the first, not second one who plays the game. I think in COVID ये गेम सबवे सफर आया था पोकी पे। ये जब ये आया था तो मैं उस टाइम पे 7th क्लास में था और ऐसा क्लास खत्म जस्ट पे लगा रहा था। तो मुझे मतलब just showing everyone that I am spending my time playing game. I am playing game. और शायद ऐसे हॉबी की वजह से मैं यूट्यूब में आया हूँ इस गेमिंग इंडस्ट्री में। पता नहीं मैं कब तक इस गेमिंग इंडस्ट्री में रहूँगा, पर जितनी भी देर हूँ आप जैसे सब्सक्राइबर्स मिलते रहे। गाइस हम एक आध बार क्वेने भी ट्राई करेंगे, अभी नहीं, जब थोड़े बहुत सब्सक्राइबर के नंबर्स भी बढ़ेंगे और धीरे धीरे हम स्टोरी टेलिंग में लेके आएंगे, स्टोरी टाइम, तो वो भी ज़्यादा थोड़ा बहुत मिसिंग रहने वाला है। बट इफ़ यू आर न्यू वन, मेक श्योर सब्सक्राइब द चैनल। आपका एक सिंगर भाई चीटिंग है, मैं इसके बाद भाई चीटिंग तो I was saying that कि भाई अब नहीं मानेगा। तो गाइस
सब नहीं, मैं क्या करता, मैं ये करता कि प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, प्लीज़ सर वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वेट हैव और ये गेम एक रियल लाइफ इंसिडेंट्स पे बेस्ड है। आई थिंक बहुत कम लोगों को पता होगा कि जो ये गेम है, जो उसका जो फाउंडर था, जिसने इस गेम को डेवलपर था, जिसने मैं आपको बताया था अभी ये मैं आपको बताया था कि जिसका जो फाउंडर है उसका जो एक बेटा था, उसका नाम भी जैक था। उसकी ट्रेन के मतलब वो जाता और मतलब ट्रेन कैसे बताऊँ, मतलब ट्रेन ने कुचल दिया था जिस वजह से उसकी डेथ हो गई थी। और इसी गम के अंदर इसके डेवलपर ने इसके फादर ने गेम डेवलप करा। और यकीन मुझे आज भी यकीन होता है कि जिस गेम को 10 साल हो चुके हैं उसके अंदर आज अपडेट आता था। जब एक गेम आता है वो था बिगेस्ट डिजास्टर इन द गेमिंग इंडस्ट्री। तब उस टाइम पे यूट्यूब था, 3 साल हो गए उस टाइम पे यूट्यूब को 2010 में। तो इस वॉज अ डिजास्टर्स गेम। तो थैंक यू गाइस, आपने इस वीडियो को यहाँ पे देखा और 6 मिनट हो चुके हैं। आई होप you will subscribe the channel and like this video. Thanks for watching. Bye bye.